चंपक जी, आप कहां पर हैं? आपका आने वाला फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मिस्टर चंपक जी, प्लीज पिकअप द कॉल। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आप जहां कहीं भी हो फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे।